हेलो एवरीवन, मैं हूं आयशा। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में हम जानेंगे जी की डिफरेंट साउंड के बारे में। देखिए, जैसे हिंदी की वर्णमाला में 44 वर्ण होते हैं, उसी तरह इंग्लिश में भी अल्फाबेट तो 26 होते हैं, बट उनकी जो फोनिक साउंड होती है ना, वो 44 ही होती है। वो कैसे? तो वो ऐसे होती है क्योंकि कुछ ऐसे अल्फाबेट है जिनकी फोनिक साउंड एक से ज्यादा है। जैसे जी की दो साउंड होती हैं, क और ज। अभी हमने लास्ट वीडियो में हमने सी की डिफरेंट साउंड के बारे में पढ़ा था। सी की दो साउंड होती है, एक होती है क और एक होती है स। तो इसी तरह से कुछ ऐसे इंग्लिश के अल्फाबेट होते हैं जिनकी एक से ज्यादा साउंड होती है। तो आज हम पढ़ेंगे जी की डिफरेंट साउंड के बारे में कि हम जी को ग कहाँ पर पढ़ेंगे और ज कहाँ पर पढ़ेंगे, ये हमें कैसे पता चलेगा। तो आज की वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मैं आप लोगों के लिए इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस लाती रहूं। तो चलिए वीडियो को, कि हमें ये कैसे पता चलेगा कि हम जी को कहाँ पर हमें ग पढ़ना है और कहाँ पर हमें जी को ज पढ़ना है। तो उसको कुछ रूल्स होते हैं, जब हम उन रूल्स को जान लेंगे तो ये हमारे लिए समझना इजी हो जाएगा कि हम जी को कहाँ पर कैसे प्रोनाउंस करना है। तो चलिए उन रूल्स के बारे में जानते हैं। रूल नंबर 1, जब भी जी के बाद ए ओ और यू आए, देखिए जी के जस्ट आफ्टर में जहां पर भी ए ओ और यू आएगा तो जी की हार्ड साउंड यानी कि ग होगी। जब भी जी के बाद ए ओ और यू आएगा तो हम जी की ग साउंड को प्रोनाउंस करते हैं। कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं। जैसे ए, यहां पर जी के बाद ए आ रहा है, गेम, गैंग, गैदर, अगैन। यहां पर जी के बाद ए आ रहा है, ए, तो यहां पर ये जो जी है इसको हम ग साउंड करते हैं, यानी कि गेम, गैंग, गैदर, अगैन। ऐसे ही ओ, जब जी के बाद ओ आता है तो वहां पर भी हम जी को ग ही पढ़ेंगे। जैसे गॉड, गुड, गोट, गो, गोल। यहाँ पे क्या हो रहा है, जी के बाद में ओ आ रहा है, ओ, इसलिए जी की साउंड ग आ रही है। यू, देखिए, गाइड, गिटार, ग्रेट, गन, गम। यहां पर जी के साथ यू आ रहा है, यू। तो जब भी ए ओ और यू जी के जस्ट आफ्टर में आएंगे तो जी को हम ग प्रोनाउंस करते हैं, ग। आई होप ये रूल नंबर 1 आपको समझ में आया होगा। तो जानते हैं रूल नंबर 2 में क्या होता है। जब भी जी के बाद ई वाई और आई आएगा तो उसकी सॉफ्ट साउंड यानी कि ज प्रोनाउंस होगी, यानी हम जी को वहां पर ज पढ़ेंगे जब भी जी के जस्ट आफ्टर में ई वाई और आई आएगा। चलिए कुछ एग्जांपल देखते हैं। जैसे कि जेल, जेंटल, एज, जैम। यहाँ पे क्या हो रहा है, जी के जस्ट आफ्टर में ई लिखा हुआ है, ई, आपने नोटिस किया यहाँ पर ई लिखा हुआ है, तो इसलिए यहाँ पर जी को हम ज पढ़ रहे हैं। जेल, जेंटल, एज, जैम। यहाँ पर वाई, देखिए जी के बाद में यहाँ पर वाई है, तो यहाँ पर भी जी की साउंड ज आएगी। जैसे जिम, इजिप्ट, एनर्जी। यहाँ पर जी के साथ वाई लगा हुआ है, यानी कि जी के बाद वाई आ रहा है। जब भी जी के बाद वाई आएगा तो जी की साउंड ज रहेगी। आई, देखिए जिंजर, जी के बाद आई आ रहा है। डिजिट, आई आ रहा है। इमेजिन, आई आ रहा है। मैजिक, आई आ रहा है। यहाँ जब भी जी के साथ ई आई और वाई आएगा तो जी की साउंड ज होगी। आई होप आपको रूल नंबर 2 भी समझ में आया होगा। देखते हैं रूल नंबर 3। जब भी जी अगर किसी वर्ड के लास्ट में आ रहा है, कोई वर्ड है और उसके लास्ट में जी है, तो वो ग साउंड करेगा। अगर जी किसी वर्ड के लास्ट में है तो वो ग साउंड करेगा, ठीक है, ग। कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे कि
बग, यहाँ पर जी लास्ट में है। बैग, यहाँ पर जी लास्ट में है। गैंग, बिग, डिग, हैंग, सॉन्ग, रॉन्ग, फ्रॉग, इन सारे वर्ड्स में जी लास्ट में है और जब भी जी लास्ट में आता है तो उसकी साउंड ग आती है, यानी कि ग। आई होप आपको ये भी रूल नंबर 3 समझ में आया होगा। तो पढ़ते हैं रूल नंबर 4 की तरफ। किसी वर्ड के लास्ट में जी के साथ ई भी आ रहा है, यानी जी के बाद ई आ रहा है, कोई भी वर्ड है और उसके लास्ट में जी ई आ रहा है तो उसकी साउंड ज होगी। ठीक है, जैसे कुछ एग्जांपल देख लेते हैं। स्टेज, यहाँ पर जी ई, लास्ट में जी ई है तो स्टेज। एज, यूज, लार्ज, ऑरेंज, फ्रिज। देखिए इन वर्ड्स के लास्ट में जी ई आ रहा है तो वहां पर हम जी को ज पढ़ेंगे, ग नहीं पढ़ेंगे। ठीक है, और जैसे कि इंगेज, यहाँ पर जी 2 बार आ रहा है। यहाँ वाला, ये वाला जो जी है इसको हम ग साउंड कर रहे हैं और ये वाला जो जी है इसको हम ज साउंड कर रहे हैं, क्योंकि इसके बाद ए है और इसके बाद ई है। तो जब जी ए के साथ आएगा तो उसकी साउंड आएगी ग और जब जी ई के साथ आएगा तो उसकी साउंड आएगी ज। ठीक है, इंगेज, गॉर्जियस, यहाँ पे भी यही हो रहा है। जी ओ के साथ है तो ग साउंड कर रहा है और जब ई के साथ जी लिखा हुआ है तो वहां पर जी ज साउंड कर रहा है, गॉर्जियस। इस वर्ड में भी जी 2 बार आया है। ये पहले वाला जो जी है ये ए के साथ है इसलिए हम इसको ग साउंड कर रहे हैं, ग ग। और ये वाला जो जी है ये ई के साथ है इसलिए हम इसको ज प्रोनाउंस करेंगे, ज। गैजेट, यानी कि जब भी किसी वर्ड के लास्ट में जी ई है तो उसकी साउंड ज आएगी, ग नहीं आएगी। तो ये थे हमारी जी की साउंड के कुछ रूल्स। आई होप आपको ये सब समझ में आए होंगे। बट जी की साउंड को लेकर कुछ एक्सेप्शन है, कुछ एग्जाम्पल है, उनके थ्रू जानते हैं कि वो एक्सेप्शन क्या होते हैं। देखिए कई बार अभी हमने ये पढ़ा था कि जब भी जी के बाद ई आए, आई आए या फिर वाई आए तो जो जी की साउंड है वो ज आएगी, ग नहीं आएगी। बट ये कुछ वर्ड हैं, इनके अलावा और भी कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जिनमें हम जी के साथ ई, आई और वाई होने के बाद भी हम जी को ग पढ़ते हैं। जैसे गेट, यहाँ पर ई है लेकिन फिर भी हम इसे गेट पढ़ रहे हैं। गिफ्ट, बिगिन, यहाँ पर जी के साथ आई है, बिगिन, लेकिन फिर भी हम इसे ज नहीं कहेंगे, हम इसे बिगिन पढ़ेंगे। फिंगर, हंगर, टारगेट। तो कुछ ऐसे वर्ड हैं जहां पर हम जी का साउंड चेंज नहीं कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर ये वाला वर्ड आप ये वाला वर्ड देखिए, इसमें क्या हो रहा है, जी वाई। यहाँ पर जी वाई 2 बार आ रहा है, जी वाई, जी वाई। लेकिन कमाल की बात क्या है, यहाँ पर हम जी वाई को क्या साउंड कर रहे हैं, ग। और ये वाला जो जी है इसको हम साउंड कर रहे हैं ज। यानी एक ही वर्ड में जी 2 बार वाई के साथ आ रहा है बट हम उसको शुरू में हम उसे गायनाकोलॉजी, शुरू में हम उसे ग पढ़ रहे हैं, लास्ट में हम उसे ज पढ़ रहे हैं। तो देखिए ये रूल है, इसमें हम कुछ नहीं कर सकते हैं। रूल्स तो ऐसे ही होते हैं। तो देखिए ये रूल्स होते हैं, इसमें हम कुछ नहीं कर सकते। कुछ वर्ड हैं जिनमें जी का रूल पूरी तरह से नहीं लगता है, तो ये कुछ वर्ड के साथ ही है बट सबके साथ नहीं। बाकी इससे पहले जो हमने रूल पढ़े हैं वो तो जी की साउंड के साथ लगेगा ही, बट कुछ एक्सेप्शंस होते हैं, कुछ ही केसेस ऐसे हैं जिनमें हम जी के जो साउंड, जी के जो फॉर्मूले हैं, ये जी का जो रूल है उसको हम नहीं लगाते हैं। तो ये भी एक रूल है और इससे तो फॉलो करना ही पड़ेगा, उसमें हम कुछ नहीं कर सकते हैं। आई होप मेरी वीडियो आपके लिए यूजफुल रही होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।